मेरा शेर बच्चा। हाँ सो जा चुपचाप, हाँ? फिर उठा, फिर आया इधर मेरे पास। हाँ मेरे पे क्या तेरे को नींद नहीं आता क्या? हाँ? चलो इधर। माऊ तू क्या रे मेरे बाजू में आके हमेशा सोता है? हाँ हाँ बाजू में आके क्या सोता रहता है चिपक के? चल उधर जाके सो जा। चलो बच्चा, हाँ चलो उधर, उधर जाके सो जाओ, चलो।